हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू वात्सल्य। आज एक वीडियो शेयर कर रही हूँ आपके साथ जिसमें हम लोग सीजनल सर्दी जुकाम खांसी इन चीज़ों को हम लोग कैसे अवॉइड कर सकते हैं वो हम देखते हैं। उसके लिए बहुत ही इजी होम मेड रेमेडी जिसको बोलते हैं वो है ये, वो जो कि हमारे घरों में बहुत पुराना ये सब चला आ रहा है। वही चीज़ें हैं जिनको हम लोग यूज़ करेंगे। उसके लिए मैंने लिया है इतना सा अदरक का पीस, जिंजर का पीस, जिसको मैंने बहुत अच्छे से धो के सुखा लिया है। उसके बाद इसको मैंने ये ग्रेट करके रख लिया है। ठीक है। अब इसके बाद लेंगे हम लोग ये ब्लैक पेपर, काली मिर्च और हनी। ये शहद है। अगर आपके पास देसी हनी है तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो मार्केट वाला भी यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए हमने क्या करना है, ये जो हमने ब्लैक पेपर लिया है इसको अगर तो हमने किसी घर के बड़े फैमिली मेम्बर के लिए बनाना है तो हम इसमें 5 और 7 पीस जो हैं वो बड़ी इलायची के काली मिर्च के डाल सकते हैं। 2, 5, 6 आप इसको डाल सकते हैं। और अगर आपने बच्चों के लिए बनाना है तो काली मिर्च की क्वांटिटी जो है वो आप कम कर सकते हैं। इसको हमने पीस लेना है। मैंने इसको दरदरा पीस लिया है। अगर आपके पास कुटी हुई घर में काली मिर्च रखी हुई है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। ये मैंने फ्रेश अभी पीसा है। इसको हमने क्या करना है, अब ये मैंने जिंजर लिया है, इसको हमने, ये जो जिंजर है इसको हमने, इसका हमने रस निकालना है। इस रस को या तो आप इस तरीके से स्पून से भी दबा के निकाल सकते हैं, इस तरीके से स्पून से भी दबा के निकाल सकते हैं। कई बार जो होता है जो फ्रेश जिंजर मिलता है हमें, उसका रस तो बहुत ही इजीली निकलता है, और कई बार सूखा होता है उसको थोड़ा सा दबाना पड़ता है या ज़्यादा जिंजर यूज़ करना पड़ता है। इस तरीके से ऐसे भी कर सकते हैं या आप हाथ से दबा के भी इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए अदरक को ग्रेट करने के बाद उसको हमने जब सीव किया तो ये रस निकला है इसका। अब हमने क्या करना है, ये लिया है मैंने शहद 1 चम्मच, इसमें हमने ये काली मिर्च डाल देनी है। मैंने आपको पहले भी कहा है अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप बेशक शहद की क्वांटिटी आप ज़्यादा रख सकते हैं, और अगर बड़ों के लिए बना रहे हैं तो काली मिर्च की क्वांटिटी को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वो आप अपने हिसाब से किसके लिए बना रहे हो उसके हिसाब से आप बना सकते हो। और इसमें डालेंगे हम लोग ये जिंजर, इस तरीके से। अब ये जो मैंने ये चम्मच जो बनाया है मैंने, इसको हमने पीना है। पर इसका यूज़ आपने खाना खाने के बाद करना है या रात को सोते टाइम, जिससे कि बाद में आप फिर पानी का यूज़ ना करें। उस हिसाब से आपने इसको पीना है रात को। इस मिक्सचर को पीने के बाद आपने 1 या 2 घंटे के बाद पानी 1 या 2 घंटे तक आपने पानी नहीं पीना है। अगर आप दिन में भी इसको पीना चाहें तो आप इसको पी सकते हैं, लेकिन इसके बाद आप ठंडा पानी नहीं पिएंगे। अब इसको इस तरीके से आपने बनाना है। आप इसको हफ्ते में 2 या 3 बार पी सकते हैं। इससे क्या होगा, जो सर्दी खांसी या जो कफ जमा होता है थ्रोट में, उससे थोड़ा सा रिलीफ मिलता है। तो इसको अब हम पीते हैं। इस तरीके से, ठीक है।
इस वीडियो को आप लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जितना भी आप इस वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही अच्छा है, क्योंकि आजकल ये जो सर्दी खांसी चली है उसके हिसाब से ये एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है। थैंक यू। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वेरी मच।